तो दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप इन्फिनिक्स हॉट 10 प्ले के आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। दोस्तों यदि आप इनमें से फ़ोन यूज करते हैं और आपका स्पीकर से बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रहा या आपका स्पीकर फट गया है, तो मैं आपको इस वीडियो में कुछ ऐसे सेटिंग बताऊँगा जिसको करने के बाद आपका आवाज़ तेज़ हो जाएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने के बाद उस सेटिंग को करने के लिए आपको आना अपने फ़ोन के सेटिंग में। देन अब आपको आना है अपन फ़ोन के साउंड एंड वाइब्रेशन में। यहाँ पर आपको मीडिया को फुल कर देना है। मीडिया को फुल करने के बाद आपको बैक आना है। अब आपको ऊपर सर्च करने का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर सर्च करना मोनो ऑडियो। अब आपको इस पर क्लिक करना है। तो यह सेटिंग मोनो ऑडियो बंद होता है, इसको आपको ऑन कर देना है। इसको ऑन कर देंगे तो आपका इन्फिनिक्स हॉट 10 प्ले का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। तो इस सेटिंग को करने के बाद बैक आना, माय फ़ोन पर क्लिक करना है, देन वर्जन पर आपको क्लिक करना है, देन बिल नंबर पर आपको 7 बार क्लिक करना है। अब डेवलपर ऑप्शन इनेबल होगा, सिस्टम सेटिंग पर आपको क्लिक करना है, देन आपको डेवलपर ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब आपको मोस्ट इम्पोर्टेंट सेटिंग करने के लिए आपको नीचे आना है। एक सेटिंग दिखाता हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम एक सेटिंग करके दिखाई दे रहा होगा। यह सेटिंग आपके फ़ोन में बंद होगा तो इसको ऑन कर देना है। इसको ऑन करते ही आपका इन्फिनिक्स हॉट 10 या इन्फिनिक्स हॉट 10 प्ले का फ़ोन यूज करते होंगे तो आपका आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। तो यही आपको 3 सेटिंग करना है। यह सेटिंग आपके इन्फिनिक्स हॉट 10 या इन्फिनिक्स हॉट 10 प्ले के फ़ोन में आपको मिल जाएगा। तो यह जब 3 सेटिंग आप कंप्लीट कर देंगे तो आपका आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। आपके स्पीकर से बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रहा होगा, चाहे आपका स्पीकर फट गया होगा तब भी ठीक हो जाएगा। तो दोस्तों यदि आप अपने इन्फिनिक्स हॉट 10 प्ले के फास्ट चार्ज करना चाहते हैं, चाहे उसके बैटरी बैकअप को बढ़ाना चाहते हैं, तो मैंने इन टॉपिक पर वीडियो बनाया है, आई कार्ड एंड स्क्रीन पे दे दूंगा, जाके देख सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।